देखिए दोस्तों, हमारा YouTube चैनल बड़े मजेदार बड़ा आराम वीडियो से है। आया करो। सुन बे, ध्यान से सुनना। 5,000 का ठेका लिए गेहूं काटने का। पूरे वीडियो दिन में पूरा आज काट के देखना। इसको निकल जाएंगे। अबे तू टेंशन मत ले, पूरा दिन क्या 2 घंटे में काट कर निकल जाएंगे। साले तू हट साला, ऐसे ही 2 घंटे में काट के निकल जाओगे। चल उधर काट। रुको जरा, सबर करो। वीडियो पूरा देखना दोस्तों। अबे साले वहाँ कहाँ पहुँच गया बे, वो दूसरे का खेत है। अबे साला किसके खेत में नहीं आया, वापस चल उसी खेत में। और अभी तो रुको। अबे ये कहाँ पहुँच गए? घर पे पहुंच गए, खाना खाने का टाइम हो गया ना। हाँ, सारी बात